एहतसाब अदालतों में सबक़ सदर आसिफ जरदारी सबक़ वज्राय आज़म नवाज़ शरीफ यूसुफ़ रज़ा गिलानी और राजा परवेज़ अशरफ के खिलाफ मुख्तलिफ नैब रेफ़रेंसेस का रिकॉर्ड जमा करवा दिया गया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ़ पाकिस्तान से नैब तरामीम कॉलदम करने के फ़ैसले पर अमल दरामद का सिलसिला जारी है नैब के तफतीशी अफसरान की जानब से आज मज़ीद अट्ठारह रेफरेंसेज का रिकॉर्ड जमा करवा दिया गया अस्सी रेफरेंसेज में से चवालीस का रिकॉर्ड अब तक एहतसाब अदालतों में जमा करवाया जा चुका है नवाज़ शरीफ यूसुफ़ रज़ा गिलानी और आसिफ़ ज़रदारी के ख़िलाफ़ तोशाखाना रेफरेंस का रिकॉर्ड जमा कराया जा चुका है कौमी एहतसाब ब्यूरो नैब के केसेज बहाल होने के बाद नैब की टीम केसेज का रिकॉर्ड लेकर एहतसाब अदालत पहुंच गई राजा परवेज़ अशरफ़ के ख़िलाफ़ रेंटल पावर रेफरेंस का रिकॉर्ड भी जमा करवा दिया गया है आसिफ़ ज़रदारी के ख़िलाफ़ आठ अरब रुपये की मशकूक ट्रांज़ेक्शन के रेफरेंस का रिकॉर्ड भी जमा कराया गया है नैब के तफ़्तीशी अफ़सरान ने तीनों रेफरेंसेज इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत नंबर तीन में जमा करवाए एहतसाब अदालत के हुकाम की जानिब से जमा करवाए गए नैब रिकॉर्ड की जांच पड़ताल का सिलसिला भी जारी है याद रहे कि रवा माँ पंद्रह सितंबर को साबित चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बिंदल ने अपनी रिटायरमेंट से कबल अखरी दिन अखरी केस का फ़ैसला सुनाया था जिसमें नैब तरामीम के ख़िलाफ़ चेयरमैन पीटीआई की दरखास्त की समात करार देते हुए नैब तरामीम की कई शिक्कें काल अदम करार दे दी थीं सुप्रीम कोर्ट ने पचास करोड़ रुपए की हज से कम होने पर ख़त्म होने वाले तमाम मुकदमात बहाल कर दिए थे और तमाम केसेज एहतसाब अदालतों में दोबारा मुक्र करने का हुक्म दिया था अदालन उजमा के हुक्म पर मुल्क भर की एहतसाब अदालतों को नैब की जानिब से रेफरेंसेस वापस भेजे जा रहे हैं